हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं यदि हमारे जो वॉशिंग मशीन है उसमें किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम हो जाती है पल्सेटर में। ये जो आप देख पा रहे हैं इसे पल्सेटर बोलते हैं। सबसे पहले आप इसे किसी गोटी और स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से खोलते हैं। हमेशा ध्यान रखना, सबसे पहले आप उसमें देख लें कि उसमें स्क्रू ड्राइवर लगेगा या आपकी कोई डाई लगेगी, वो लगेगी टम्मी, ठीक है। उस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से इस तरीके से आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद बड़े ध्यानपूर्वक इसे आपको आमने सामने से पकड़कर उठाकर निकाल लेना है। इस तरीके से आपको निकालना है, इजी तरीके से निकल जाएगा। निकलने के बाद इसके अंदर यदि कोई मैल है उसे अच्छे तरीके से साफ़ करके पुनः लगा सकते हैं। आपकी मशीन यदि पल्सेटर में कोई प्रॉब्लम है तो ठीक भी हो सकती है।